ये अपन ने जो बनाया है ये खांसी के लिए अजिथ्रोमाइसिन, डॉक्सीसाइक्लिन, जितनी भी एंटीबायोटिक उन सबसे बेहतर है। लोग आपकी खांसी के लिए ये हमने डाला सीतोपलादी का चूरन। रुक जाओ, थोड़ा सा हनी डाल दो। और ये हमने डाला तालीसादी का चूरन और इसी में हमने थोड़ा सा मिला के डाल दिया टंकण भस्म। ठीक है, अब आप इसमें हनी डालो। वेरी गुड। अब हम इसकी बना देंगे चटनी। कब अभी बनेगी, देखते जाओ आप। कब? अभी तो बन जाएगी। फिर चाचू को भी खिलाएंगे। आप खाओ पहले, चाचू को। जल्दी आ जाओ, आप खा लो। हाँ। वेरी गुड, इससे खांसी नहीं होती। और ये अब उन चाचू को खिलाते अब चाचू को खिलाओ। लो, आप भी खाओ।